टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन एक नया कदम उठता है। कोई नई इजाद सामने आती है, कोई पुरानी सोच बदलती है, लेकिन कभी कभार कुछ इजादात ऐसी आती हैं जो पूरी इंसानियत की सिमत ही बदल देती है। यही वो लम्हे हैं जब दुनिया की दौड़ में सबसे आगे निकलने वाले मुल्क आने वाले कल का फैसला करते हैं। सोचें जरा, आज जब दुनिया के कई मुमालिक अभी भी 4G और 5G टेक्नोलॉजी के मसाइल में उलझे हुए हैं, कहीं सिग्नल ना मिलने की शिकायत है, कहीं सुस्त इंटरनेट पर बहस है। ऐसे वक्त में चीन एक ऐसी दौड़ में शामिल है जिसने बाकी दुनिया को पीछे छोड़ दिया है। जी हाँ, चीन जमीन पर एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दे रहा है जो सुनकर अकल हैरान रह जाती है। एक ऐसी वैक्यूम मैगलेव ट्रेन जो 1000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से दौड़ सकती है। ये वो रफ्तार है जिसका आम ट्रेनों के साथ मवाजना ही मुमकिन नहीं। शांसी सूबे के शहर दातोंग में हाल ही में इसका कामयाब तजर्बा किया गया है। 2 किलोमीटर लंबी वैक्यूम ट्यूब के अंदर ये ट्रेन न सिर्फ इंतहाई बर्क रफ्तारी से चली बल्कि मुकम्मल इस्तेकाम के साथ रुकी भी। साइंसदान कहते हैं कि इस कामयाबी के बाद बीजिंग से शंघाई का 5 घंटे का सफर 1.5 घंटे में किया जाएगा।